डियर स्टूडेंट्स, और आप लोग कैसे हैं? आई होप ऑल आर इन गुड हेल्थ। देखिए, हमारा ए का साउंड चल रहा है, वोवल ए हम बता रहे हैं। तो लास्ट क्लिप में आपको बताया था कि ए का साउंड जो है वो आ कब निकलता है, बड़ा आ। तो हमने आर का साउंड कहा था कि अगर आर लेटर से पहले, कॉन्सोनेंट से पहले ए आया है तो वो आ हो जाता है, जैसे बी ए आर बार, ये हमने पढ़ा था लास्ट क्लिप में। आज हमें बताना है कि ए को ओ कब पढ़ते हैं, ओ। तो उसकी कुछ कंडीशन है, तो क्या है देखिए, हम यहां लिखा दिए साउंड ऑफ ए ओ। अगर डबल एल से पहले ए आए तो साउंड ओ की आएगी। ये पॉइंट इसलिए बताया है ताकि हमें पढ़ने में आसानी हो। इस तरीके से और भी पॉइंट्स है, और भी जगह ओ की आवाज आती है। अब देखिए, जैसे कि हम लिखे ए डबल एल, हमने ए के साथ डबल एल लगाया तो अब ये आल नहीं है, ये है ऑल। ठीक है, ए के साथ डबल एल, तो साउंड हमारा चेंज हो गया। रीजन, डबल एल से पहले ए आया, इस वजह से। इस तरीके से हम और इसके वर्ड्स बनाते हैं। जैसे कि अगर हम बी के साथ देखें, बी ए डबल एल, तो हमारा क्या हो जाएगा, बॉल। ये ए का साउंड हमारा बी में चला गया, बा ए डबल एल, बॉल। हिंदी में लेके आपको बताता हूं मैं, ताकि आपकी आसानी हो जाए। देखिए, ये हमने हिंदी में लिखा, ये बॉल, इस तरीके से आएगा बॉल। ठीक है, अब जैसे हमने सी लिखा, सी हमारा का साउंड करता है, हमने इसमें ए लगाया, वोवेल डबल एल, ये हमारा कॉल। इस तरीके से अगर हम एफ के साथ लिखे, फॉ ए डबल एल, फॉल, एफ फॉ ए डबल एल, फॉल। ठीक है, जो हमारा वोवेल है वो अपने से पहले वाले कॉन्सोनेंट में चला जाएगा, फिर वो साउंड हमारा बदल जाएगा। आगे डबल एल हो, कुछ भी हो, उस हिसाब से हम उस साउंड को उसको लेते हैं और कॉन्सोनेंट से मिल जाता है। अब यह फॉल। अब जैसे कि एच ह ए डबल एल, ये हमारा हो गया हॉल, एच हा का साउंड करता है, इस तरीके से। अब जैसे हम लिखें टी ए डबल एल, तो क्या हो जाएगा, टॉल। डब्ल्यू ए डबल एल, वॉल। ये हमें प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। एम लगा दे, हमने एम नहीं लिखा, एम लगा दे तो क्या हो जाएगा, एम ए डबल एल, मॉल में घूमने जाते हैं, मॉल। इस तरीके से हमारे साउंड इसमें बदलेंगे। हम जितने भी लेटर्स हैं, हम कॉन्सोनेंट्स हैं, हम इसकी प्रैक्टिस करें। हम बैठे हुए सोचे कि हम ये हटा के ये लगा दें, ये हटा के ये लेटर ये लगा दें, तो साउंड हमारा बनता रहेगा, हमारी प्रैक्टिस हो जाएगी। अब यहां तो हमारा सिर्फ एक कॉन्सोनेंट है, कई बार दो भी आ जाते हैं। जैसे कि अब इसको हम लिखते हैं एस, एम ए डबल एल, तो ये हमारा हो जाएगा स्मॉल। एस को हम इस पढ़ेंगे, एस को सू भी पढ़ते हैं, और जो वोवेल है चेंजिंग हो जाती है, वो बाद का चैप्टर है। अभी हम सीख रहे हैं कि डबल एल से पहले ए आएगा तो ओ का साउंड होगा, ओ। ठीक है, स्मॉल। जैसे कि टी लगा दें यहां पे, एस टी ए डबल एल, तो क्या होगा हमारा ये स्टॉल। ये दो कॉन्सोनेंट है। कितने कॉन्सोनेंट है? दो कॉन्सोनेंट है। देखिए, जब दो कॉन्सोनेंट होते हैं तो ये देखा जाता है कि वोवेल कौन से कॉन्सोनेंट के बाद आ रहा है, तो वो जो वोवेल है वो उस कॉन्सोनेंट में आ जाएगा। अब हमारा कॉन्सोनेंट पहले वाला बच्चों, इसको उसके अकॉर्डिंग आपको बताया था मैंने, थोड़ा सा ई उसमें लग जाता है कुछ, जैसे वर्ड होता है पहले लिखा रखे आपको, जो हमने लॉन्ग साउंड कराई है आपको पहले, कि एक जो साउंड होता है वो लॉन्ग साउंड भी होता है, थोड़ा सा वो लॉन्ग हो जाता है, रोड पर खींचते हैं, जब लास्ट में ई आता है, जब ए आई आता है, जब ए वाई आता है, ये आपको हम बता चुके हैं। जिन लोगों को देखना हो तो हमारे डिस्क्रिप्शन देख लें, उसके अंदर हमसे लिंक डाल रखा है। ओके, इसके अलावा जो है, जैसे कि एस सी ए डबल एल, तो क्या होगा, स्कॉल। तो इस तरह प्रैक्टिस करनी है। आज हमने ये सीखा कि डबल एल से पहले ए आएगा तो ओ का साउंड आएगा। एक होता है ओ, अलग वोवेल है, मैं उसकी बात नहीं कर रहा, ये अलग है ओ। जैसे कि कॉल, मैं हिंदी में लिख रहा हूं, ये देखिए कॉल। ठीक है, जैसे टॉल, ये हिंदी में इसलिए लिख रहे हैं ताकि आपको समझ में आए। स्मॉल, ये देखिए आधा सा, ये स्मॉल, ये समझ में आ जाएगा, इसको हिंदी में लिखा है समझाने के लिए। आई थिंक आपकी आवाज क्लियर हो गई होगी। इसमें और भी साउंड है, वो हम आपको नेक्स्ट लॉट में देंगे। और भी जगह यही साउंड है एक क्लिप लंबी हो जाएगी, छोटी क्लिप में समझ में आ जाए वो बेहतर है। ठीक है, तो अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को लाइक नहीं करा है तो उसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें, और डोंट फॉरगेट टू प्रेस बेल आइकन, और उसको शेयर भी करें आगे। ओके।